अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, टोयोटा फॉर्च्यूनर सिग्मा 4 2022 मॉडल सेंसर बम्पर इस्लामाबाद रजिस्टर्ड B2B बम्पर टू बम्पर जेनवन बॉडी के साथ है और 39,39,000 ओरिजिनल ड्रेवन है। फुल जेनवन बॉडी के साथ इंटीरियर चेक कर दे, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। और फुल वीडियो के लिए विज़िट करें यूट्यूब चैनल आलम नूर वज़ीर 346 पर। और डिमांड है 1,65,00,000 रुपये। बाकी प्राइस नेगोशिएबल है और अपना ऑफ़र भी शेयर कर सकते हैं। कॉन्टेक्ट नंबर कमेंट सेक्शन से ले सकते हैं। थैंक यू।